বন্ধুরা একটা কাকু আমার কাছে একটা আমরা যে চার্জার 3 किलो वाट এনেছে, ঠিক আছে ना। ये जो कंपोनेंट ख़राब था, जो एतो कंपोनेंट फ़ैन भी ख़राब था। ये 2 रिले पीएफ मॉसफेट मॉसफेट पास में जो ड्राइवर आईसी होता है, ट्रांजिस्टर होता है, सब ख़राब था। देख सकते हैं कितना कुछ ख़राब था। सब आईसी वाईसी सब ट्रांजिस्टर वांजिस्टर सब ख़राब था। मॉसफेट भी ख़राब था, ठीक है ना। इतना मैंने बदल के अंकल को काम करके दिया। अंकल कहाँ से आए हैं वो खुद ही बताएंगे। आप बताइए सर, आपका नाम बताइए पहले। मेरा नाम राजेश है। हाँ। और मैं कोलकाता हावड़ा से आया हूँ। हाँ। और मैं बहुत हैरेस्ट होकर आया हूँ, कहीं नहीं बन रहा था। हाँ। उसके बाद सर्च किया तो भाई साहब का नाम निकला। हाँ। और उसके बाद आके बनाया, मेरा सक्सेसफुल हुआ। हाँ। कोई मेरे को कॉपरेट भी किया अच्छा। और व्यवहार कैसा लगा इसका? व्यवहार भी अच्छा लगा। और सर मेरे पास सुबह 5 से 4 बजे मुझे फ़ोन किए थे। मैंने फुल एड्रेस बोला सर का। उनको जब आप फ़ोन करोगे मिल जाएगा, कोई बात नहीं है। और काम बहुत अच्छा है, मैं सर्टिफाइड हुआ हूँ ये चार्जर लेके। ठीक है सर, आपको दिखा देता हूँ और एक बार चेक करके दोस्त आपको दिखा देता हूँ। आप लोगों को भी दिखा देता हूँ चार्जर कैसे चेक करना चाहिए। इसका कैन जो कम्युनिकेशन सिस्टम है, कैन वाला, उसको लगा के चार्जर ऑन करने के बाद इधर से आउट करके वोल्टेज आउट करके कट करके आवाज़ आना चाहिए। मतलब वोल्टेज 53 वोल्टेज आउट करके कट करके आवाज़ होना चाहिए, बंद हो जाना चाहिए चार्जर। अब हम चेक करेंगे ऐसे हो रहा है क्या नहीं। ये रहा मीटर, आपका देख सकते हैं मीटर। इसमें मैंने लगाया, इससे पहले एसी लगा देता हूँ आपको। एसी मैंने लगा दिया। अब मैं चार्जर को ऑन करूँगा। सर को मैं बोलूँगा एक बार स्विच दे दें, रुकिए मैं बोलूँगा तब, ठीक है ना। हम लोगों का दोस्तों को भी देखना चाहिए। दीजिए, हाँ दे दीजिए। कम्युनिकेशन का वायर जल गया है, एलईडी जल गया है। अब धीरे करके पंखा घूरेगा, पंखे भी घूमना शुरू हो गया, आवाज़ मिल रहा है, आउट भी कर रहा है। अभी कट हो जाना चाहिए, कट हो गया वोल्टेज। अभी ये चार्जर पूरा ओके कर दिया हूँ मैंने। सर को लोड दे के भी दिखा दिया हूँ। कम्युनिकेशन का भी लाइट इंडिकेट कर रहा है, कम्युनिकेट कर रहा है वो चार्जर पूरा। कंट्रोल कार्ड भी कम्युनिकेट कर रहा है। अब एलईडी भी जल रहा है, ठीक है ना। और कोई काम हो तो आ सकता है क्या मेरे इधर? बढ़िया से। हाँ बढ़िया। कोई टेंशन बात का नहीं है, फ्री टेंशन। और आपको बहुत अच्छा काम हुआ। 3 महीने का सर को मैं गारंटी भी दिया हूँ। 3 महीने के अंदर कुछ भी होगा तो मेरा जिम्मेदारी होगा। आने जाने का जो खर्च होगा मैं अपने से भर दूंगा उसको भी, ठीक है ना। तो आप लोग काम हो सके तो भेज सकते हैं और किसी को भी दे के छेड़िएगा मत। ये सर भी बोलना चाहते हैं। एक चार्जर मैंने सर को भी दिखाया, वो चार्जर में क्या किया मिस्त्री ने। वो चार्जर मिस्त्री सब निकाल कर ले लिया। हाँ। और उसको बेचारा को भेज दिया यहाँ। अब मिस्त्री को क्या बोले, उससे काम नहीं हुआ वो अलग बात है, वो छेड़ेगा क्यों। छेड़ के सब रख लिया, चोरी कर लिया। वही बात हुआ ना। हाँ। तो सर को सेटिस्फाई है ना? ना ठीक है सर। 3 महीने का आपको गारंटी होगा, अभी लिख देंगे उसमें डेट। 3 महीने के अंदर अंदर कुछ भी होगा तो मेरा इधर आ जाएगा। मेरा एड्रेस बोल दीजिए सर, आप कहाँ से कहाँ आए हैं आप इधर? ये मालदा है। हाँ। ये रेलवे स्टेशन। हाँ, मालदा रेलवे स्टेशन टाउन स्टेशन उतर के। और ये जो बाजार है, हाँ क्या बाजार है वो? रतबाड़ी बाजार। रतबाड़ी बाजार। और उसके पास में सामने है, वहाँ से फ़ोन करने से होगा। ठीक है ना सर? ठीक है सर। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोगों को काम होगा तो भेज दीजिएगा, ठीक है ना।